हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल। काफ़ी टाइम बाद मैंने वीडियो बनाई। सो आज की वीडियो में हम लोग कुमेली वाटर पार्क जा रहे हैं। सो लेट्स गो, चलते हैं। मस्त मौसम की मज़ा लेते हुए हम लोग निकल पड़ते हैं वाटर पार्क की तरफ। तो हम यहाँ पर आ चुके हैं और हम यहाँ से नीचे जा रहे हैं वाटरफॉल की तरफ। एंड फिर यहाँ आके पता चलता है कि और नीचे जाना है, तो हम लोग और नीचे जाते हैं। बहुत ही खूबसूरत हरा भरा सा लग रहा था। बहुत ही अच्छा व्यू आ रहा था, फ़ोटो स्पॉट लाइक्स। ये रहा वाटरफॉल। सब फ़ोटो शूट करा रहे हैं। मैं भी जाती हूँ, फ़ोटो शूट करवाती हूँ अपने भाई को बोलकर। इसके बाद हमने बनाई थोड़ी सी स्लोमो और फ़ोटोज़ वीडियोस लेने के बाद हम निकल पड़े वापस घर की ओर। जाते हुए रास्ते में हमको मिला एक गौरी शंकर का मंदिर। सो हमने डिसाइड किया वहाँ पर चलते हैं, तो हम लोग गए दर्शन करने के लिए। बहुत ही मस्त। यहाँ पर शिव जी के ऊपर सारे फ्लावर्स लगे हुए थे, क्योंकि अभी महाशिवरात्रि चल रही है, इस वजह से। तो हमने माथा टेका, टीका लगवाया महाकाल वाला। उसके बाद हम लोग ने कुछ खाए पिए थोड़ा बहुत, उसके बाद वापस निकले घर। ओके, सो इस व्लॉग को एंड करते हैं यहीं पे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।